shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out. यो मेरे दोस्तों, क्या हाल है आप सबके। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो जी हाँ, थंबनेल एंड टाइटल से आप समझ गए होंगे कि हम क्या करने वाले हैं। जी हाँ, तो मैं अपनी बाइक का कराने वाला हूँ बैक टायर चेंज। तो आज हम उसको करेंगे बर्नआउट से एंड रोलिंग बर्नआउट मारेंगे और उसको ख़त्म करेंगे और ज़्यादा। तो उस समय टायर की हालत कुछ ऐसी है। तो अब थोड़ा नया सा या नया तो नहीं, मतलब सेकेंड हैंड टायर डलवा रहा हूँ मैं इसमें। नया का बजट नहीं बैठ रहा, तो मैं काफ़ी चौड़ा टायर लगवा रहा हूँ जो इसका कंपनी का साइज़ आता है 140 के अराउंड आता है। तो वो लगवा रहा हूँ अभी। ये 100 के अराउंड टायर का साइज़ है। तो अभी लगाएंगे बर्नआउट एंड रोलिंग बर्नआउट। तो देखो यार, करो एंजॉय। The next day. Where are you now? At Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters rolling right inside me. I'm getting out the thin lights to set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? तो गाइस, आप लोगों ने देख लिया यार कि कैसे मैंने अपने बाइक का सेकेंड हैंड टायर डला एंड क्या लुक, मतलब क्या लुक आ रही है यार बाइक की बोले तो। एंड देखने में भी अच्छा लग रहा है टायर। एंड ऊपर से ज़्यादा भी नहीं चला हुआ कि एकदम 80% टायर पड़ा है, जिसमें से 20% यूज़ हो चुका है, जिसमें से उसके हैं 4 पंचर सेकेंड हैंड टायर है। और मेरे को ये पड़ा 1100 का कुछ ऐसे पड़ा है। 140 नंबर है टायर का, 140/60 ऐसी है। और ऊपर से MRF का है। और मेरे को अगले टायर में अगला बल्कि C8 का, और मेरे को C8 बिल्कुल पसंद नहीं है। वो अगला भाई ने टायर डलवाया था C8 का, उसे बोला था तो, बट C8 का मुझे इसलिए पसंद नहीं क्योंकि यार उसके टायर ना बहुत बबलिंग मारते हैं एंड ऊपर से उनकी ग्रिप भी नहीं। और मैं MRF का बहुत बड़ा वैसे फ़ैन हूँ, मुझे बहुत पसंद है MRF के टायर क्योंकि उनकी ग्रिपिंग भी बहुत अच्छी है। एंड ऊपर से मेरे को बाइक कटिंग वगैरह करनी होती है तो मैं ज़्यादा तेज चलाता हूँ बाइक। ऊपर से मैं बैंड वगैरह बहुत करता हूँ तो बाइक मेरे को इसलिए अच्छा लगा। गुड पॉइंट यार। ऊपर से बाइक चलते हुए क्या मस्त लगती है। ऊपर से एकदम इतना मोटा टायर, ऊपर से यार 140, मज़ा आ गया टायर देख के। तो ऊपर से बाइक की लुक और अच्छी हो चुकी है, वैल्यू और आ चुकी है बाइक की इसकी वजह से। और मैंने आप सबको स्टंट्स दिखाए थे, तो कैसे लगे आपको। तो उसके लिए बिग थम्स अप। वीडियो को लाइक देखते हैं कितने आते हैं। इस बार एम रखते हैं लाइक का 500 लाइक्स, देखते हैं कितने आते हैं। तो मिलते हैं आपको मेरी अगली वीडियो में।